कफ, बलगम, सर्दी, जुकाम, गले में खराश, खांसी, बहुत तरह के ये कफ रोग बहुत परेशान करते हैं। किसी किसी को तो एक बार खांसी हो गई तो एक एक महीना, दो दो महीना बीत जाता है, खांसी ठीक ही नहीं होती। उसके लिए कई तरह के सिरप पीते रहते हैं। और ये जो कफ सिरप जितने भी आते हैं इनमें भयंकर केमिकल्स होते हैं। एलोपैथी का तो कफ सिर्फ यदि बच्चे ज्यादा मात्रा में पी लेते हैं तो कई बार मौत तक हो जाती है। पिछले दिनों में जब कनाडा गया हुआ था तो मैंने देखा वहाँ जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी के ऊपर काफी लोगों ने केस किए थे और उनको बहुत बड़ा हर्जाना देना पड़ा, क्योंकि बहुत से बच्चों की मौत हो चुकी थी कफ सिरप पीने से। बच्चों को इन कफ सिरप से बचाइए, बच्चों को च्यवनप्राश खिलाइए। बच्चों को यदि जो है खांसी हो गई तो उनको स्वासारी लिक्विड हम बनाते हैं प्रवाही पीने के लिए, वो सिरप पिलाइए, आयुर्वेदिक सिरप। पहले माताएं जो है मुलेठी बच्चों को बनफसा, बासा, तुलसी, अदरक ही पिलाया करती थी। अब भूल गए हम अपनी परंपरा। तुलसी के पत्तों का रस एक दो बूंद, अदरक का रस एक दो बूंद, थोड़ा सा शहद मिलाया, चटा दिया, ये खांसी के लिए बड़ा उपयुक्त होता है। जिनका भी गला खराब रहता है, मुलेठी, काली मिर्च, मिश्री मुंह में डाल करके चूसने, ये गले के लिए बहुत अच्छा होता है। और गले के लिए बहुत अच्छा होता है, हम अंगूठे के नीचे से यहाँ से दबाते हैं, गले के लिए और थायराइड के लिए, दोनों के लिए। और भस्त्रिका, कपालभाति, उज्जाई और अनुलोम विलोम प्राणायाम। प्राणायाम का सीधा असर हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पर पड़ता है। चाहे भस्त्रिका हो, कपालभाति हो, उज्जाई हो या अनुलोम विलोम प्राणायाम हो, सीधा हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्ट्रांग होता है। सिर दर्द, माइग्रेन पेन एक ऐसी समस्या है जिसका आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में, मॉडर्न मेडिकल साइंस में परमानेंट क्योर नहीं है। लेकिन योग, आयुर्वेद और छोटे छोटे घरेलू नुस्खों को अपना करके आप माइग्रेन पेन से, आधा शीशी का दर्द, आधे सिर का दर्द, इससे परमानेंट छुटकारा पा सकते हैं। जिनको भी सिर में दर्द रहता है उनके लिए सबसे अच्छा प्राणायाम है अनुलोम विलोम प्राणायाम। बाएं नाक से श्वास लिया, दाएं से छोड़ दिया, दाएं नाक से श्वास लिया, बाएं से छोड़ दिया। ऐसे 10-15 मिनट प्रतिदिन अनुलोम विलोम प्राणायाम करने से 3 से 5 बार भ्रामरी प्राणायाम, श्वास को भर करके नाक से छोड़ना, इसमें मुख बंद होता है, नासिका से ओंकार का नाद होता है, फिर ओंकार का उच्चारण करना, ओ। अनुलोम विलोम भ्रामरी उद्गीत, ये 3 ही प्राणायाम कर लेते हैं तो आपका सिर का दर्द ठीक हो जाता है। सिर के दर्द के बहुत कारण हो सकते हैं। किसी किसी को पित्त बढ़ने से सिर दर्द होता है, माइग्रेन पेन होता है, इसको पित्तज शिरोवेदना कहते हैं, पित्त से होने वाले सिर का दर्द। उसके लिए अच्छा होता है कि आप सुबह सुबह खाली पेट थोड़ा गुनगुना पानी पी करके उल्टी कर ले तो उससे सारा पित्त निकल जाएगा और आपका सिर दर्द ठीक हो जाएगा। ऐसे भी कई बार जब यात्रा करते हैं या पहाड़ों में यात्रा करते हैं, उससे भी जब एसिडिटी बनती है तब भी तुरंत सिर में दर्द हो जाता है। तो यदि आपको एसिडिटी बनी हुई, अम्ल पित्त बना हुआ है, अम्ल पित्त जब भी शरीर में बढ़ जाता है तो उससे भी सिर दर्द हो जाता है। तो उसके लिए आप कुंजर क्रिया कर लें और पित्त ना बढ़े इसके लिए आप अंकुरित अन्न लें, शाक सब्जियां लें और लौकी का प्रयोग करें। गोदंती, मुक्ता, पिष्टी, मुक्ता, शुक्ति, इनको मिला करके वैद्य की परामर्श अनुसार आप आधा ग्राम ले सकते हैं, अथवा विपत्ति कर चूर्ण 100 ग्राम, मुक्ता शुक्ति भस्म 10 ग्राम मिला करके ये 2-3 ग्राम ये आप पानी के साथ ले सकते हैं। एलोवेरा का जूस तो एसिडिटी के लिए बहुत अच्छा, उसको भी अपना सकते हैं। तो माने एसिडिटी के कारण से सिर दर्द हो जाता है, उससे आपको छुटकारा मिलेगा। कई बार कफ बहुत जम जाता है, बलगम यहाँ माथे में और नाक के दोनों ओर बहुत ज्यादा कफ बलगम जम जाता है, उससे सिर दर्द हो जाता है। और वो इसको बोलेंगे कि हम कफ के बढ़ने से, कफज जो शिरोरोग है, इसके लिए करीब 100 ग्राम शुद्ध जल, उसमें 1 चम्मच रीठा और
करीब 1 चुटकी भर त्रिकुटा, या ऐसे ही घर में सौंठ और काली मिर्च तो होती है, उसका पाउडर करके 1 चुटकी भर वो डाल दिया। ये जो 100 ग्राम या 100 ml जो पानी है, इसको 2 दिन ऐसे ही रखो। रीठा का पाउडर और त्रिकुटा चूर्ण अथवा सौंठ और काली मिर्च, 2-3 काली मिर्च और 1 चुटकी भर सौंठ, ये भिगो के रख दिया और 2 दिन बाद इसको छान करके रख लिया। इसकी 2-3 बूंद एक नाक में, 2-3 बूंद दूसरे नाक में ऐसे डाल देते हैं। इससे सारा कफ फिर निकल करके बाहर हो जाता है। हमने 100-200 ग्राम से लेकर के आधा